जानी भाई आपको जरूर आना पड़ेगा। आ जाओ आ जाओ। देने वाले देना है तो दे दे, दस्ते खाए उसे देने वाले देना है तो दे दे, देने वाले देना हो तो दे दे, देने वाले देना है तो दे दे, दस्ते खाए उसे देखा उनकी जेब से कुछ दे दो। हैदर साहब वो जहाँ कहीं भी है वो बराए मेहरबानी महफिल में आ जाए। अचानक उसको मेरी याद आ जाए, ये सोचकर मैंने नंबर नहीं बदला अपना। जिंदगी मुझको तय पाएगी, मौत ना जाने कब आएगी, ये तूने मुझको बता दिया, दूसरी का भरोसा नहीं। उसके चेहरे पे मोहब्बत की चमक आज भी है, उसको हालांकि मेरे प्यार पे शक आज भी है। हम जहाँ रोज मिला करते थे चुपके चुपके, याद उसको पुरानी सी सड़क आज भी है। सारे तालाब में बहती की लहर आज भी मतलब के है यार दिलों के काले हैं, वास्तव जो मतलब के है यार दिलों के काले हैं, मौका मिलते ही सब धसने वाले हैं। किसमें कितना है जहर हमको है मालूम, क्योंकि सबसे ज्यादा सांप हम ही ने पाले हैं। मेरे मोहसिन हो तो वास्तव जो मेरे मोहसिन हो तो मुझको ये सजा मत देना, मेरे मोहसिन मुझको ये सजा मत देना, आज कह दौर मिली जिंदगी दुआ बदले अब वो पाकीज़ा ख्यालात नहीं लोगों के, अब पाकीज़ा ख्यालात नहीं लोगों के, अब पाकीज़ा ख्यालात नहीं लोगों के, दोस्ती करना मगर घर का पता बड़ी दूर से हमारे करीब भाई भी सुनने आए हैं। अचानक उसको मेरी याद आ जाए,
ये सोचकर मैंने नंबर नहीं बदला अपना। जिंदगी मुझको तय पाएगी, मौत ना जाने कब आएगी, ये तूने मुझको धोखा दिया, दूसरी का भरोसा नहीं। उसके चेहरे पे मोहब्बत की चमक आज भी है, उसको हालांकि मेरे प्यार पे शक आज भी है। हम जहाँ रोज मिला करते थे चुपके चुपके, याद उसको पुरानी सी सड़क आज भी है। नाव में बैठ के धोए थे कभी हाथ उसने, नाव में बैठ के धोए थे कभी हाथ उसने, सारे तालाब में बहती की महक आज भी है। मतलब के है यार दिलों के काले हैं, खास तवज्जो, मतलब के है यार दिलों के काले हैं, मौका मिलते ही सब धसने वाले हैं, किसमें कितना है जहर हमको है मालूम, क्योंकि सबसे ज्यादा सांप हम ही ने पाले हैं। मेरे मोहसिन हो तो खास तवज्जो, मेरे मोहसिन हो तो मुझको ये सजा मत देना, आज के दौर में जीने की दुआ बदले अब वो पाकीज़ा ख्यालात नहीं लोगों के, अब पाकीज़ा ख्यालात नहीं लोगों के, अब पाकीज़ा ख्यालात नहीं लोगों के, दोस्ती करना मगर घर का पता बड़ी दूर से हमारे करीब भाई भी सुनने आए हैं। माले हजरत बदरुल तुजा गरीब नवाज सराब नूर है, सरता बाबा गरीब नवाज, अभी से आगे खुदा जाने क्या गरीब नवाज, अभी से आगे खुदा जाने क्या गरीब नवाज। जो आशिक गरीब नवाज जितने भी है और हमारे जानी भाई जहाँ कहीं भी वो महफिल में आ जाए, या गरीब नवाज ले लेके बांटते, ले लेके बांटते है वो खैरुल अनाम से, ले लेके बांटते वो खैरुल अनाम से, रोजी हमारी चलती है ख्वाजा के नाम से, ले लेके बांटते हैं वो खैरुल अनाम से, रोजी हमारी चलती है ख्वाजा के नाम से,
जाएंगे ख्वाजा के नाम से। हम लोग बच जाएंगे ख्वाजा के नाम से। और ये कलाम में मैं सारी रात की निचोड़ सुना रहा हूँ। मैं जब भी ये कलाम पढ़ता हूँ बहुत दिल से पढ़ता हूँ, क्योंकि मैं इसी कलाम से मेरा नाम हुआ है। इसीलिए खास गरीब नवाज की मसले पे तवज्जो। अहले कमेटी से जितने भी हमारे कमेटी के मेंबरान जहाँ कहीं भी उभरा है मेहरबानी आ जाए। सच नगर नगर सच नगर नगर मैं तो इश्क की आग लगा जली, मोरे खेश गयो मोरे बेश गयो, मैं तो इश्क की आग में पूरी जली। कलमे की नबूद से मुंह से बली और ख्वाजा की धुन में ये गाती चल, तो एक नजर एक नजर ख्वाजा, एक नजर ख्वाजा, एक नजर अरे कर दो करम की सरकार गरीब नवाज का सबसे इनायत हुआ। मैं शुक्रगुजार हूँ। 500 रुपए इनायत हुए। इसीलिए क्या कहता है, रहते हैं हो अजमेर में लेकिन रहते हो